भगवद गीता का अध्याय 16 श्लोक 11 से 24 तक। चिंताम परिमया च प्रलयाता मुपाश्रिता काम भोग परमा अतावदिति निश्चिता शापाश शतुर्बधा काम क्रोध प्रायणा इहते काम भोगर्थम न्यायिनार्थ संचया इदम देव मया लब्धमिम प्राप्स्य मनोरथम इदमस्तीदम्पि मे भविष्यति पुनर्धनम असौ मया हत शत्रुर्हनिष्य चाप्रांति ईश्वरो हम भोगी सिद्धो हम बलवान सुखी आयो भिजनवांस्मी को सदृशो मया यक्ष्य दास्यामि मोदिष्य इति ज्ञान विमोहिता अनेकचित विभ्रंता मोहजाल समावृता प्रसिक्ता काम भोगेशु पतन्ति नरकेषु च आत्मसंभाविता स्तब्धा धर्मान्दान्विता यजन्ते नाम यज्ञैस्ते दम्भेना विधिपूर्वकम् अहंकार बल दर्पण कामम क्रोध च संश्रिता मात्म परदेहेषु प्रद्विष्णुतो भयस्वेका तानह द्विष्ट क्रूरान संसारेषु नरात्मा क्षिपाजस्वम शुभाना सुरीष्वेव योनिषु आसुरी योनिमापन्ना मूधा जन्मनी जन्मनी माम प्राप्येव कौन्तेय ततो यान्त्यर्धमागतिम् त्रिविध नरकस्येदम द्वार नाशिन्मात्मन काम क्रोधस्तथा लोभस्तस्मादे तत्रियम त्यज्य एतर्विमुक्त कौन्तेय तम द्वार स्त्रिभिन्न आचरित्यात्मना श्रेयस्ततो याति परागतिम् यह शास्त्र विधि मुसृज्य वर्ते कामकार्त न स सिद्धिम विनोति न सुख न परागतिम् तस्माच्छास्त्रम् प्रमाणते कार्याकार्य व्यवस्थित ज्ञात्वा शास्त्र विधानोक्त कर्म कर्तुम् इहार्हसि। ओम तत्सदिति श्रीमद् भगवद गीता सुपनिषत्सु ब्रह्म विद्या योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे देवासुर संपद विभाग योगो नाम षोडशोध्याय भगवद गीता चैप्टर 16 वर्सेस फ्रॉम 11 to 24। Giving themselves up to innumerable cares ending only with death, they remain devoted to the enjoyment of sensuous pleasures and are firm in their belief that this is the highest limit of joy. Held in bondage by hundreds of ties of expectation and wholly giving themselves up to lust and anger, they strive to amass by unfair means hordes of money and other objects for the enjoyment of sensuous pleasures. They say to themselves, "This much has been secured by me today and now I shall realize this ambition. So much wealth is already with me and yet again this shall be mine. That enemy has been slain by me and I shall kill those others too. I am the Lord of all, the enjoyer of all power, I am endowed with all occult powers, and am mighty and happy. I am wealthy and own a large family, who else is equal to me? I will sacrifice to gods, will give alms, I will make merry, thus deluded by ignorance, enveloped in the mesh of delusion. And addicted to the enjoyment of sensuous pleasures, their mind bewildered by numerous thoughts, these men of devilish disposition fall into the foulest hell. Intoxicated by wealth and honor, those self-conceited and haughty men perform sacrifices only in name for ostentation, without following the sacred rituals. Given over to egotism, brute force, arrogance, lust and anger etc., and calumniating others, they despise me, the indweller, dwelling in their own bodies, as in those of others. Those haters, sinful, cruel and vilest among men, I cast again and again into demoniacal wombs in this world. Failing to reach me, Arjuna, those stupid persons are born life after life in demoniac wombs and then verily sink down to a still lower plane. Desire, anger and greed, these triple gates of hell, bring about the downfall of the soul. Therefore, one should shun all these three. Freed from these three gates of hell, man works for his own salvation and thereby attains the supreme goal, i.e., God. Discarding the injunctions of the scriptures, he who acts in an arbitrary way according to his own sweet will, such a person neither attains occult powers, nor the supreme goal, nor even happiness. Therefore, the scripture alone is your guide in determining what should be done and what should not be done. Knowing this, you ought to perform only such action as is ordained by the scriptures. Thus, in the Upanishad sung by the Lord, the science of Brahma, the scripture of Yoga, the dialogue between Sri Krishna and Arjuna, ends the 16th chapter entitled, The Yoga of Division Between the Divine and the Demoniacal Properties. तथा वे मृत्युप्रियंत रहने वाली असंख्य चिंताओं का आश्रय लेने वाले विषय भोगों के भोगने में तत्पर रहने वाले और इतना ही सुख है इस प्रकार मानने वाले होते हैं। वे आशा की सैकड़ों फांसियों से बंधे हुए मनुष्य काम क्रोध के परायण होकर विषय भोगों के लिए अन्याय पूर्वक धनादि पदार्थों का संग्रह करने की चेष्टा करते हैं। वे सोचा करते हैं कि मैंने आज ये प्राप्त कर लिया है और अब इस मनोरथ को प्राप्त कर लूंगा, मेरे पास यह इतना धन है और फिर भी ये हो जाएगा। वह शत्रु मेरे द्वारा मारा गया और उन दूसरे शत्रुओं को भी मैं मार डालूंगा। मैं ईश्वर हूँ, ऐश्वर्य को भोगने वाला हूँ, मैं सब सिद्धियों से युक्त हूँ और बलवान तथा सुखी हूँ। मैं बड़ा धनी और बड़े कुटुम्ब वाला हूँ, मेरे समान दूसरा कौन है। मैं यज्ञ करूंगा, दान दूंगा और आमोद प्रमोद करूंगा। इस प्रकार अज्ञान से मोहित रहने वाले तथा अनेक प्रकार से भ्रमित चित वाले मोहरूप जाल से समावृत और विषय भोगों में अत्यंत आसक्त आसुर लोग महान अपवित्र नरक में गिरते हैं। वे अपने आप को ही श्रेष्ठ मानने वाले घमंडी पुरुष धन और मान के मत से युक्त होकर केवल नाम मात्र के यज्ञों द्वारा पाखंड से शास्त्र विधि रहित यजन करते हैं। वे अहंकार, बल, घमंड, कामना और क्रोधादि के परायण और दूसरों की निंदा करने वाले पुरुष अपने और दूसरों के शरीर में स्थित मुझ अंतर्यामी से द्वेष करने वाले होते हैं। उन द्वेष करने वाले पापाचारी और क्रूरकर्मी नराधमों को मैं संसार में बार बार आसुरी योनियों में ही डालता हूँ। हे अर्जुन,
वे मूढ़ मुझको न प्राप्त होकर ही जन्म जन्म में आसुरी योनि को प्राप्त होते हैं, फिर उससे भी अति नीच गति को ही प्राप्त होते हैं, अर्थात घोर नरकों में पड़ते हैं। काम, क्रोध तथा लोभ ये तीन प्रकार के नरक के द्वार आत्मा का नाश करने वाले अर्थात उसको अधोगति में ले जाने वाले हैं। अतएव इन तीनों को त्याग देना चाहिए। हे अर्जुन, इन तीनों नरक के द्वारों से मुक्त पुरुष अपने कल्याण का आचरण करता है, इससे वह परमगति को जाता है अर्थात मुझको प्राप्त हो जाता है। जो पुरुष शास्त्र विधि को त्याग कर अपनी इच्छा से मनमाना आचरण करता है, वह न सिद्धि को प्राप्त होता है, न परमगति को और न सुख को ही। इससे तेरे लिए इस कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में शास्त्र ही प्रमाण है। ऐसा जानकर तू शास्त्र विधि से नियत कर्म ही करने योग्य है। यहाँ श्री मद भागवत गीता उपनिषद योग शास्त्र के रूप में जाना जाने वाला शास्त्र भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच संवाद का 16वां अध्याय दिव्य और आसुरी गुणों के बीच विभाजन का योग समाप्त होता है। इससे आगे के श्लोक अगले भाग में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में लिखना। जय श्री कृष्णा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।